अभी मैम बनारस की गलियों में आप क्या कर रहे हैं? बनारस की छोटी छोटी गलियों में घूमते हुए हम आ गए हैं हमारे कैट के धुरंधर आदित्य अग्रवाल के घर पे। ही हैड गॉट 99.8 परसेंटाइल इन कैट 2025। तो आज उनसे मिलेंगे और उनके टॉप सीक्रेट्स को जानेंगे और आप सबके साथ शेयर करेंगे। तो चलते हैं फिर। हेलो आदित्य, so happy to see you. God bless you. So proud. और बच्चा तो यहाँ पे क्रिकेट खेल रहा है हमारा।